Hello everyone, please subscribe my channel Mom's Kitchen and press the bell icon ताकि मेरी कोई भी वीडियो आप मिस ना कर सके and share my video with your friends, family, like, please and comment. Hello everyone, today's video is chicken restaurant style chicken. So let's see इसे हम कैसे बनाएंगे. आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा. 1 kg चिकन, 5 चॉप्ड अनियन ले लेंगे, 2 गार्लिक ले लेंगे, 2 आलू ले लेंगे, टेबलस्पून चॉप्ड जिंजर, 2 टमाटर कट कर लेंगे, 1 टेबलस्पून जीरा ले लेंगे, 6 रेड चिली ले लेंगे, 1 टेबलस्पून साबुत गरम मसाला, 2 तेजपत्ते ऑप्शनल, नमक ले लेंगे, हल्दी ले लेंगे, 10 टेबलस्पून मस्टर्ड ऑयल, 2 टेबलस्पून घी, 1 टेबलस्पून चीनी, 1 टेबलस्पून पाउडर गरम मसाला. मिक्सी में अदरक डाल देंगे, गार्लिक डाल देंगे, जीरा डाल देंगे, मिर्च डाल देंगे. अब इसे ग्राइंड कर लेंगे. ये ग्राइंड हो चुका है. ये हमारे मिक्स मसाले हैं. अब एक कढ़ाई को गरम कर लेंगे और उसमें हम तेल डालेंगे. तेल को गरम होने देंगे. अब तेल में घी डाल लेंगे. अब गरम तेल में आलू डाल के आलू को हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे. फिर से तेल गरम करेंगे और उसमें 1 टीस्पून जीरा ऐड करेंगे, मिर्च ऐड करेंगे, 1 टीस्पून साबुत गरम मसाला ऐड करेंगे, तेज़पत्ता ऐड करेंगे. तेज़पत्ता ऑप्शनल है. अब इसमें हम प्याज डाल देंगे. प्याज को हम थोड़ा सा चला लेंगे. इसे गोल्डन ब्राउन होने तक पकने देंगे. अब इसमें हम सारे मसालों का पेस्ट ऐड करेंगे. इसे चला लेंगे. अब इसमें एक एक करके नमक मिला लेंगे, हल्दी मिला लेंगे. आप अपने अकॉर्डिंग मिला सकते हैं. मसाले अच्छे से भुन चुके हैं. अब इसमें हम टमाटर ऐड कर लेंगे. अब हम मसालों में चिकन ऐड करके मिला लेंगे. सात 8 मिनट के बाद हम इसमें आलू मिला लेंगे, फ्राइड आलू. 5 मिनट बाद हम पानी मिला लेंगे 1 बोल के अकॉर्डिंग. अब ये चिकन रेडी है. अब इसमें हम चीनी मिला लेंगे. गरम मसाला मिला लेंगे. घी मिला लेंगे. अब ये चिकन बिल्कुल रेडी है. इसे आप चावल, पूरी, पराठे, रोटी या नूडल किसी के भी साथ खा सकते हैं.